ये रिक्शे में नई बाइक जा रही थी। तभी ये तीनों चोर रिक्शे में चढ़कर बाइक उतारकर चुरा के यहाँ से भागने लगते हैं। तभी रिक्शा वाला पीछा करता है तो तीन भाग जाते हैं। तभी रिक्शा वाला मालिक को फोन कर सब कुछ बता देता है। तभी मालिक इसे मिलने बुलाता है और रिक्शा वाला आकर कहता वो तीनों पीछे से आए और बाइक चुरा कर भाग गए। फिर मालिक कहता तुम जाओ, मैं देखता है बोल के रिक्शा वाले को भेज देता है। फिर मालिक अपने शोरूम वाले दोस्त से कहता तीन लोग मेरी बाइक चोरी करके भाग गए हैं, आपके पास आए तो बताना। फिर ये तीनों लड़के इस शोरूम में आके कहते भाईजान हमें ये बाइक बेचनी है, कितनी को लोगे? फिर ये इन तीनों को बिठाकर मालिक को फोन कर सब कुछ बता देता है और दुकान में आने बोल देता। फिर थोड़ी देर बाद वहाँ मालिक आ जाता है और तीनों को पकड़ के पुलिस के हवाले कर देता है।